Assalamu alaikum everyone. How are you all? I'm fine. Fine. Good. Fine. Okay, beta. Have you all finished the chapter first of the spring term? Have you all finished the work of it? Have you all finished? Assalamu alaikum, teacher. Wa alaikum assalam. Have you all finished the work of objects in Word 2013? आप लोगों ने काम कर लिया? Chapter 3 का work कर चुके हैं बेटा आप लोग? Yes, teacher. Okay, now open chapter number 4, page number 45. Hurry up. This is advanced feature of Word 2013. Let me see. Work sheet karni thi. Yes, miss. Okay. Yes, everyone have their books. Let me start. अच्छा एक चीज और can you all please tell me which time will be suitable for you on tomorrow? I would like to take your extra class to complete the syllabus. So आप लोग मुझे recommend करें कल आपकी कोई extra class है? नहीं है? So can I schedule extra class on tomorrow? Yes, miss. Okay. So is it suitable to you all that I will take your extra class at 4? Tomorrow at 4? Yes. Okay. So aaj bhi hum chapter number, aaj hum chapter 3 ka to 4 khatam karenge aur kal 4 o'clock pe aap mujhe join kijiyega to phir हम वो कर लेंगे. हेलो मिस. यस मिस, कल मैं क्लास नहीं ले सकता. व्हाई बेटा? मिस जाना है उन नानी के घर पे. ओके बेटा एक्चुअली हमारा पेपर है आफ्टर 1 वीक तो फिर इज इट पॉसिबल कि आप रिकॉर्डिंग देख कर काम कर लें? ओके मिस मैं कर लूँगा नानी के घर पे. ठीक है, दैट्स गुड. आफ्टर 1 वीक यू हैव योर एग्जामिनेशन पेपर. सो इन कमिंग वीक आई विल टेक योर टेस्ट एंड आई विल प्रोवाइड यू वन वॉच. आई विल गिव यू वन assignment as well. Tomorrow I'll tell you the assignment. So okay, you have to do that. Okay? Okay, miss. Now everyone please take out your computer book and open page number 45 and then I'll start. टाइटल पेज बनाना है ना चैप्टर का? टाइटल पेज तो बाद में बनाएंगे, पहले आप लोग ये काम तो कर एक्सप्लेनेशन तो ले. Okay, everyone have their book? Should I start?
Yes, beta. Should I start? Everyone is ready for this. Chalo. Now let's start. I'm tired typing to Google. I have finished my report, but I have to insert a header and footer. I have no idea how to do. That Google says, oh, that's no problem. Oh. Walaikum Assalam. That's no problem. The Google says, I'll teach you how to do it, and then your report will be complete. Google replied, thanks, Google. In this chapter, we will learn about the headers and footers and footnote and endnote. Okay, I will give you the practical explanation of it, these things over here. ठीक है? आपको practically भी explain करती रहूँगी ताकि आपके समझ आए. Now headers. Headers are the pieces that are printed at the top of the each page in the document, and a footer printed at the bottom of the each page in the bottom margin. Okay. By default, headers are printed at 0.5 inches from the top of the page, and the footers are printed from 0.5 inches from the bottom of the page. Headers and footers are usually used to give additional information, such as the document name, chapter name, page name, or date. However, it is up to you to the user to decide up what in the header and the footer. You all know whenever we start any making document, so if you see the worksheets which I have given to you, you can see the header and footer as well, and which I have add the footer page number. Maine footer mein page number sabke add kiye hain, aur aapke paas bhi hote. Aur iske alawa sometimes we have the name of the author or the name of the book at the footer, the header as well. Theek hai, आपके हेडर में अक्सर डेट भी होती है, अक्सर आपके पास इसकी वो भी चल रही होती है. मैं आपको बताती हूँ हाउ टू डू दिस. नाउ इंसर्टिंग हेडर एंड फुटर्स, हाउ टू इंसर्ट एन हेडर एंड फुटर्स, दैट इज सो सिंपल. लेट मी शेयर द स्क्रीन विथ यू ऑल एंड देन आई विल एक्सप्लेन यू. ओके एवरीवन टेक अ लुक प्लीज. I'm opening Word 2013, and in this document I will tell you how to add header and footer. Here is your page. Okay, how to add header and footer. You first have to go and click on the insert tab. In the insert tab, we have the option to add the header and footer. Okay, over here in the header footer section, this is the header one. When we click on it, it is by default we have some sort of templates. यहाँ पे कुछ templates दी हुई है जो कि हम add कर सकते हैं. And more header from office, इसके लिए भी आप click कर सकते हैं. तो आप इस पर click करेंगे, more headers आ जाएंगे आपके पास. इसके अलावा edit करना है header, remove करना है header. Okay. So I am preferring this one. ठीक है, document title. I'm giving the title ICT. बस ICT दे दिया मैंने इसका header, right? ICT का काम चल रहा है. And then I'm again going for the insert tab and add a footer. It always comes like this. ये हमारे पास इसके templates है. This is the more footer option. This is added and this is remove footer option. So I'll go for the page number. So I'll go for this one, right? In this page number आ रहा है, right? Okay. So page number one. This is the footer. Got it? Can you see the header and footer? ICT and this. अगर यहाँ पे हमने ये वाला पेज बनाया और जब हम next page पे जाते हैं, for example, I'll go for the next page. यहाँ पे हमने कुछ भी करा हुआ हो, काम, and then if I want to go for the next page, I can see the same header and footer will appear on that. ये देखिए सेकंड पेज पर भी आपके पास सेम हेडर और फुटर अपीयर होगा. दिस इज द हेडर ऑफ आईसीटी एंड देन सी एट द बॉटम पेज नंबर टू, दिस इज द फुटर. आई होप यू कैन सी दिस. कैन यू ऑल सी दिस? मैंने तो अच्छा. एक्सक्यूज मी प्लीज एवरीवन, डोंट ओपन योर माइक, म्यूट इट.
And then now adding a date and a time. How to add a date and a time? This is so simple. You, if you want to add date and a time, okay, let me change the footer. मुझे फुटर को रिमूव करना है फिलहाल, राइट? अब मैं यहाँ पे पेज नंबर लगाना चाहती हूँ, तो यू कैन सी द पेज नंबर ऑप्शन जस्ट जस्ट बिसाइड द फुटर. आप देखिए फुटर के बराबर में पेज नंबर दिया हुआ है. टॉप ऑफ द पेज, बॉटम ऑफ द पेज, मार्जिन, पेज मार्जिन के साथ, करंट पोजीशन, ठीक है? इसके अलावा फॉर्मेट कर सकते हैं पेज नंबर को और रिमूव कर सकते हैं. तो आई गो फॉर द पेज, पेज मार्जिन पे जा रही हूँ मैं, ठीक है? दिस इज फॉर द पेज नंबर. I'll go for this one. ये देखिए यहाँ पर आप लिखते हैं ना, यहाँ पेज नंबर मेंशन है ऊपर की तरफ इस तरीके से. यहाँ पर हमने इसको ऐड करा, क्लोज करी उस वक्त मैं. नो, राइट नाउ आई एम गोइंग फॉर अगेन फॉर इंसर्ट टैब एंड आई एम रिमूविंग दिस पेज नंबर. रिमूव दिस पेज नंबर, तो ये रिमूव हो गया, ठीक है? अब मुझे पेज नंबर इसको यूज करना है बॉटम ऑफ द पेज. बॉटम ऑफ द पेज मैंने यहाँ कर दिया. आपके अक्सर आप लोगों ने देखा होगा आपकी जो वर्कशीट्स आपको मिली है वहाँ पे इस तरीके से फोटो गिवन है. जैसे यहाँ पर पेज नंबर 2 है, यहाँ पर पेज नंबर 1 है, ठीक है? तो जिस तरह के पेजेस होंगे आपके, जितने पेजेस खुलते जाएंगे पेज नंबर आता जाएगा और फोटर आपने जो सेलेक्ट किया होगा पेज नंबर वाला, तो वो पेज नंबर खुद ब खुद चेंज होता रहेगा. ऊपर हेडर आपके पास ICT के नाम से आ रहा है तो वो ऐसे आएगा. समझ आ गया? How to do this? Now, after that, you can also place the adding date and time. ये तो मैंने आपको पेज नंबर बता दिया कैसे ऐड करते हैं. डेट एंड टाइम कैसे आप करते हैं, दैट इज ऑल्सो वेरी सिंपल. डबल क्लिक इन एनी हेडर एंड फुटर. डबल क्लिक कर दिया हम लोगों ने यहाँ पर, राइट? द ऑप्शंस ऑफ दीज थिंग. सो now look at this. If I want to add header and footer, you can see date and time. ये देखिए date and time को यहाँ पर इसी insert tab के अंदर text के अंदर यहाँ पे signature line आएगी, date and time आएगी और object आएगा. You all know the signature. What is signature? Whenever you want to add your name in all document, नीचे आता है ना कोई भी application या कोई भी आप message भी करते हैं टाइप, नीचे आता है regards समीर, ए रिगार्ड्स फहद, ए रिगार्ड्स लदा हुसैन. तो उसके लिए हम यहाँ पर सजेशन देते हैं, यहाँ पर नाम लिखते हैं और जब उसको एंटर करते हैं तो हमारा खुद ब खुद ये सिग्नेचर का ये ऑप्शन दिख रहा है आपको. ये अगर हेडर पे रखना है तो हेडर पे आएगा, फुटर पे रखना है तो फुटर पे आएगा. जैसे यहाँ पर रखकर मैं सिग्नेचर पे अगर क्लिक कर दूँ, यहाँ पर लिख दूँ मिस्टर लदा हुसैन रिगार्ड्स, ये रिगार्ड्स आ रहे हैं यहाँ पर, रिगार्ड्स आ रहे हैं, इसके साथ में अपने नाम भी लिख सकते हैं, राइट? तो इस तरीके से हम यहाँ से इंसर्ट से ऐड करते हैं. डेट एंड टाइम ऐड करनी है, आपने फोटो पे क्लिक किया हुआ है. इफ यू वांट टू ऐड एनी सॉर्ट ऑफ फॉर्मेट, आपकी मर्जी है ये आपके अवेलेबल फॉर्मेट है, आप कौन सा देना चाहें. मैं ये वाला फॉर्मेट सेलेक्ट करूंगी. ये देखिए आपकी डेट भी आती रहेगी हर पेज पर कि ये 8 जनवरी को बना था, राइट? ये देखिए हर पेज पर आपके पास इस तरीके से फोटर में डेट भी आएगी. गॉट इट? इस तरीके से हम हेडर और फोटर ऐड करते हैं. इंसर्ट टैब पे जाते हैं, वहाँ पे हेडर फोटर के लिए हमारे पास हेडर फोटर का ग्रुप होता है, इसमें पेज नंबर भी मेंशन होता है. और इसी की लाइन में आगे जाएंगे टेक्स्ट के अंदर. टेक्स्ट के अंदर आप देख सकते हैं यू हैव द सिग्नेचर एंड टाइम एंड ऑब्जेक्ट, ठीक है? तो ये सब चीज़ें आप अपने हेडर फोटर पर ईजिली ऐड कर सकते हैं. नाउ कम टू द नेक्स्ट पेज. पेज नंबर मैंने आपको बता दिया, हाउ टू ऐड अ पेज नंबर. नाउ हाउ टू एडिटिंग हेडर एंड फुटर, यू ऑल आई हैव टोल्ड यू दैट हाउ टू गो फॉर द एडिशन ऑफ. जैसे ये है, इसमें जाने के लिए मैं रेफरेंस पे जाऊंगी. यहाँ पर जाकर हेडर और फुटर को हम इजीली एडिट भी कर सकते हैं, राइट? अच्छा, फुट नोट और एंड नोट, हाउ टू ऐड एन फुट और नोट एंड एंड नोट, ठीक है? वॉट इज फुट नोट एंड एंड नोट, कम ऑन पेज नंबर 49. आपको मैंने एडिटिंग तक बता दी किस तरह डिलीट करते हैं और किस तरह हेडर फुटर लगाते हैं. नाउ कम टू द फुट नोट एंड एंड नोट. फुट नोट्स एंड एंड नोट प्रोवाइड एक्सप्लेनेशन, कमेंट्स और रेफरेंस ऑफ अ टेक्स्ट इन अ डॉक्यूमेंट.
What are the footnotes? Footnotes appear at the bottom of the page, whereas the endnote appears at the end of the document. देखो footnotes का और endnote का क्या फर्क है? या जब भी हम लोग कोई भी स्टोरी लिखते हैं, फॉर एग्जाम्पल उसका मोरल लिखते हैं, मोरल के लिए हम एंड नोट पे लिखते हैं. एंड नोट ऑलवेज अपियर एट द एंड ऑफ द डॉक्यूमेंट. ठीक है, जब भी आपका डॉक्यूमेंट एंड होता है, फॉर एग्जाम्पल हमने कोई भी स्टोरी लिखी है, कोई भी किसी भी किस्म की स्टोरी लिखी है, इसमें नीचे हमने लिखा मोरल, मोरल ऑफ द स्टोरी, तो उसके लिए हम एंड नोट यूज करेंगे ऑप्शन. और अगर हमें कोई भी जैसे एप्लीकेशन वगैरह लिखनी है, उसके पेज के एंड में हमें अपना वो देना है कि सिंसियरली योर्स या डेट वगैरह मेंशन करनी है, तो वहाँ पर हम फुट नोट लिखते हैं, क्योंकि फुट नोट हमेशा पेज के बॉटम पर आता है और हेडर फुटर जो है वो आपके 0.5 0.5, यानी हेडर आता है 0.5 आपका ऊपर से और फुटर आता है 0.5 नीचे से, राइट. सो ये डिफरेंस है इनमें. और फुट नोट जो होता है वो आपके बॉटम ऑफ पेज आता है, पेज के एंड में आता है. Whereas the endnote always appears at the end of the document. Okay, how to insert a footnote and endnote? I will tell you. Click on the reference tab. हमने reference tab पे click कर दिया. ये देखिए insert endnote and next footnote. यानी आपको footnote और endnote. Footnote बिल्कुल end में लिखते हैं पेज के. Whereas the जैसे मैं आपको show करती हूँ, हमने for example कोई भी story लिखी है, right? ठीक है, अब मुझे यहाँ पे एंड नोट ऐड करना है. ठीक है, हाउ टू ऐड द एंड नोट? इंसर्ट द एंड नोट व्हेनेवर आई वुड लाइक टू ऐड द एंड नोट. अच्छा, यहाँ पर ये इसलिए क्यों आ रहा है? लेट मी गो फॉर द वन मिनट. दिस इज द एंड ऑफ द डॉक्यूमेंट मींस ये मैंने दो तीन पेज सेलेक्ट किए हुए थे ना, तो इस पेज के एंड में यहाँ पर आ रहा है, राइट. बट आई विल जस्ट दिस. बेटा प्लीज एनोटेशंस स्टॉप करें, स्टॉप एनोटेशंस, एनोटेशंस स्टॉप करें काइंडली. दिस सॉरी, वो मेरे हाथ से वो स्लिप हो गया था टैब मेरा, लेकिन ये मैंने नहीं किया ब्लू वाला. आई हैव द नेम्स, मेरे पास नेम्स आते हैं जो बच्चे एनोटेट करते हैं. ओके, आई नो वेरी वेल हु डिड दिस. Anyways, I'm removing this one option from this site. एक मिनट, हम कहाँ थे? References पे जाके एंड नोट को एंड करेंगे हम फिलहाल, क्योंकि हमारा डॉक्यूमेंट हम चाहते हैं यहाँ पर है, तो हम इस पेज को भी रिमूव करेंगे. राइट, नोट आ रहा है हमारा पेज. Always remember, whenever we press on the reference tab and note, तो जो भी आपका आखिरी पेज होगा सेलेक्ट हुआ हुआ वहां पे आ जाएगा. जैसे मेरा ये वाला पेज है तो इसके एंड में आ रहा है. ठीक है, यहाँ पर आपके इधर देगा कि आप जो भी मोरल ऑफ द स्टोरी आपको लिखनी है वो आप यहाँ लिखते हैं. ठीक है, एंड नोट ऑलवेज अपियर एट द एंड ऑफ द डॉक्यूमेंट. ये हमारा डॉक्यूमेंट दूसरे पेज पे इसलिए आ रहा है क्योंकि मैंने दो पेज पे हेडर फुटर लगाया हुआ है. ठीक है, I will remove this one and then it will come on that one side. Okay. इसके अलावा how to add the footnote? अच्छा, footnote ये रहा आपका ये document है, इस हर page पे footnote add करना चाह रहे हो. ये देखिए footnote कहाँ पे appear हो रहा है? उसी पेज पे जो आप लिख रहे थे उसी के पेज के बॉटम पे अपीयर हो रहा है. यहाँ पर हम इसका फुट नोट एंड कर सकते हैं, राइट. दीस आर द फुट नोट व्हिच ऑलवेज कम एट द एंड ऑफ द पेज, व्हाइल एज द एंड नोट ऑलवेज अपीयर एट द बॉटम एट द एंड ऑफ द डॉक्यूमेंट. यानी पेज नंबर टू मैंने सेलेक्ट किया हुआ था, यहाँ पर भी फॉर एग्जाम्पल अगर हम कुछ भी लिख रहे हैं तो हमारा जो एंड नोट आ रहा है ना वो हमेशा हमारा आएगा
end of the document. Have you understand the difference about difference between footnote, endnote, header and footer? आगे समझ आप लोगों के? Do you all understand what I have explained you right now? Kindly show me with your thumbs up option. Excuse me all. Okay, only Fahad understand it. और किसी की समझ नहीं आया? Okay, I need understand it. Farwa and Zainab, Wafa. Okay. So let me stop sharing this one. Endnote and footnotes always endnote always come at the end of the document, while the footnote always comes at the end of the page. Header always comes at the 0.5 के gap से वो आता है ऊपर की तरफ, और 0.5 के gap से नीचे की तरफ आता है आपका footer. Okay, header and footer or footnote or endnote में ये difference होता है. Now come to the next page. Okay, you have the endnote, insert footnote. You have the shortcut of insert footnote is Control Alt F, and insert endnote Control Alt D. Okay, these are the shortcuts. You can also add the symbols at the footnote and endnote. You have the symbols option. How will you do this? आप एंडनोट और फुटनोट पे जाके वहां पर इंसर्ट कर देंगे, तो वहां पर आपके पास एंडनोट फुटनोट पे ऑप्शन आएगा सिंबल्स का, तो वहां से आप उसको ऐड कर सकते हैं, जो कि आपके पेज नंबर 50 पे भी शो कर रहा है कि अगर आपको डायलॉग बॉक्स में कोई डायलॉग बॉक्स में आपको बुलेट्स में कुछ लिखना है तो वहां के लिए आप फॉर्मेट्स यूज कर सकते हैं, नंबर फॉर्मेट भी, और आप वहां से यूज कर सकते हैं सिम्बल्स भी. यू कैन सी ऑन दिस पेज नंबर, लेट मी अगेन शो यू. ओके, रेफरेंसेस पे जाएंगे. ठीक है, रेफरेंसेस पे जाके इंसर्ट एंडनोट और फुटनोट पे क्लिक कर देंगे. शो नोट्स अगर आप करना चाह रहे हैं या इधर से करना चाह रहे हैं, ये देखें इसका जो ये वाला एरो दबाएंगे आप, यहाँ पर हमारे पास ये वाली विंडो खुल जाएगी. इसमें अगर आपको नंबरिंग में लिखना है तो आप सिम्बल्स पे क्लिक कर देंगे, आपके पास सिम्बल्स आ जाएंगे. मैं अगेन शो करती हूँ कहाँ से आया है ये. आपके रेफरेंस टैब पे जाकर ये वाला एरो क्लिक करने से एंड नोट और फुट नोट के ऑप्शंस आ गए. एंड ऑफ द डॉक्यूमेंट, एंड ऑफ द सेक्शन, तो हम एंड ऑफ द डॉक्यूमेंट रखते हैं एंड नोट को. और इसके अलावा अगर आप इसमें यहाँ पे फॉर्मेट में कोई नंबरिंग के साथ या सिम्बल्स ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे सिम्बल्स भी आ जाते हैं, जो कि आप अपनी मर्जी से स्माइली फेस ऐड करना चाहें, जो चाहे आप ऐड करें. इंसर्ट करा तो आप देख सकते हैं आपके पास यहाँ पर स्माइली फेस भी आ गया एंड नोट के अंदर. ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट पेज पर आइए. आपका बुक पेज बैकग्राउंड आ जाएगा. अगर आपको वाटरमार्क लगाना है, अल्हम्दुलिल्लाह, वाटरमार्क मींस होता है आपके पेज के पीछे कोई भी किसी किस्म का वो आ रहा हो, क्या कहते हैं उसको, इमेज आ रही हो, राइट? सो दैट इज कॉल्ड द वाटरमार्क व्हिच इज बिहाइंड योर पेज. सो हाउ विल यू डू दैट? That is so simple to add a watermark behind the page of the document. आपको आपने देखा होगा अक्सर ब्रोशर मिलता है, सो पीछे SGHS लिखा हुआ होता है, उसके आगे आपके SGHS के आगे आपके सारे पेज नंबर जो भी इस तरह का आ रहा होता है वो सब लिखे हुए आ रहे होते हैं. तो पेज बैकग्राउंड के अंदर आप किस तरीके से करते हैं? अच्छा, पेज बैकग्राउंड टू मेक द विजुअल इंटरेस्टिंग वी कैन ऐड वाटरमार्क, चेंज द पेज कलर एंड ऑल्सो अप्लाई द बॉर्डर्स. दीज कमांड्स आर अवेलेबल इन द डिजाइन टैब इन द पेज बैकग्राउंड ग्रुप. सो व्हाट, हाउ विल यू डू दिस? You have to click on the design tab. हम design tab पर जाते हैं. ये रहा हमारा design tab. In the design tab, in the page background group, click on the watermark option. ये हमारा page background. एक मिनट. Okay. In the page background, this is the page background. ये देख रहे हैं आपको right side पर. ये वाला यहाँ पर हमारे पास आता है page का color लगाना, page का border लगाना या watermark. ये सब हमारे पास design tab में आता है. So I'll go for the watermark. यहाँ से कोई भी वाटरमार्क सेलेक्ट कर लूँ, जैसे मैं सेलेक्ट कर दूंगी कॉन्फिडेंशियल. ठीक है, मैंने कॉन्फिडेंशियल सेलेक्ट कर दिया. दिख रहा है आपको कॉन्फिडेंशियल हमारा वाटरमार्क लग गया पेज के पीछे. इसी तरीके से आप अपना SGHS का लोगो भी यूज कर सकते हैं. ठीक है, कस्टम करना चाह रहे हैं अगर आप, लेट मी ओपन इट. ठीक है,
नो वाटरमार्क या पिक्चर ऑफ वाटरमार्क आप ऐड करना चाह रहे हैं, सेलेक्ट करना चाह रहे हैं पिक्चर को कहीं से भी, तो यहाँ पर जाके मैं इसका लोगो सेलेक्ट करूँगी SGHS का. तो आई विल शो यू हाउ टू ऐड द वाटरमार्क फ्रॉम अ फाइल. फाइल से सेलेक्ट करना है मुझे. मेरे पास डेस्कटॉप में है, आई थिंक मेरे पास मेरी फाइल के अंदर होगा. दिस इज़ नदा हुसैन और SGHS लोगो होगा. दिस इज़ SGHS लोगो. तो अप्लाई करूँगी मैं ये. ये आ गया आपके पास वाटरमार्क में. ये देखिए पीछे आ रहा है SGHS. यहाँ पे हम कोई भी डॉक्यूमेंट लिखेंगे तो SGHS का लोगो ये आपके पास वाटरमार्क में आएगा. कैसे लगाते हैं? डिज़ाइन टैब पे जाते हैं, वाटरमार्क पे जाके कस्टम वाटरमार्क करेंगे तो ये आ जाएगा. अगर आपको रिमूव करना है तो इसी के नीचे आप रिमूव वाटरमार्क करेंगे तो ये SGHS हमारा रिमूव हो जाएगा. इसके अलावा हम पेज कलर भी चेंज कर सकते हैं. अगर मैं चाह रही हूँ पेज का कलर ये हो जाए तो मैं यहाँ से जाके कोई सा भी कलर सेलेक्ट करूँगी, मेरे पेज का कलर चेंज हो जाएगा. या फिर अगर मैं कोई बॉर्डर लगाना चाहूँगी तो अपनी मर्जी से यहाँ से बॉर्डर शेडिंग, पेज बॉर्डर या फिर जो भी बॉर्डर आपको ऐड करना होगा, तो मैं पेज बॉर्डर भी यहाँ से ऐड कर सकती हूँ ये वाला. तो आपके पेज में बॉर्डर भी आ गया. ठीक है, ये आपका बॉर्डर आ गया. यहाँ से मुझे अगर कोई भी वाटरमार्क आना है, डू नॉट कॉपी का लिखना है, डू नॉट कॉपी आ गया. और मुझे पेज का कलर चेंज करना है तो मैंने कोई सा भी कलर चेंज कर दिया. गॉट इट? तो ये सारा हमारा एडिटिंग थी, फीचर्स थे हमारे जो कि हमने इस चैप्टर में कवर किए. इसका बुक वर्क आप देख सकते हैं. जल्दी से आप पेज नंबर 53 पे आ जाइए. इसका बुक वर्क देखिए. विच ऑप्शन इज अवेलेबल ऑन डिज़ाइन टैब? सो वी हैव ऑल द ऑफ ऑप्शंस, पेज बॉर्डर, वाटरमार्क, पेज कलर. हमारे पास डिज़ाइन टैब में कौन कौन से ऑप्शन आ रहे हैं? वाटरमार्क, पेज बॉर्डर और पेज कलर. तो यहाँ पर आंसर है फर्स्ट का, ऑल ऑफ दीज. विच ऑफ द फॉलोइंग कैन बी यूज एज अ वाटरमार्क? वाटरमार्क के लिए टेक्स्ट और पिक्चर में से क्या आ सकता है? बोथ आ सकता है, क्योंकि हम यहाँ से पिक्चर भी ऐड कर सकते हैं और टेक्स्ट भी ऐड कर सकते हैं. ओके, सो द सेकेंड ऑप्शन इज 3, बोथ 1 and 2. एंड देन द थर्ड, डैश नॉट प्लेस एट द एंड ऑफ द डॉक्यूमेंट. एंड ऑफ द डॉक्यूमेंट में क्या आता है? फुटर, फुट नोट या एंड नोट. तो मैंने आपको बताया था डॉक्यूमेंट के एंड में हमेशा एंड नोट आता है. सो द करेक्ट आंसर इज एंड नोट. नंबर डी, अ डैश यूजुअली कंटेन डिटेल कमेंट अबाउट समथिंग इन द टेक्स्ट. जब भी हम फुट नोट एंड करते हैं तो उसमें इसकी डिटेल कमेंट्स आते हैं. इसके अलावा द फुट नोट्स ऑप्शन इज अवेलेबल ऑन दिस टैब. कौन से टैब में ऑप्शन होता है हमारा फुट नोट और एंड नोट का? रेफरेंसेस के अंदर. सो द करेक्ट आंसर ऑफ ई इज नंबर 3, एंड. ठीक है, ये करने के बाद आप लोग आ जाइए. एक मिनट, मैं आपको शो करती हूँ. स्क्रीन शेयरिंग ही पर आई नो द टाइम्स हैज बीन एंड. हमारे पास 6th क्लास के बच्चे भी आ गए. सो आई विल नॉट टेक योर मोर टाइम. जस्ट आई वुड लाइक टू जस्ट सेलिब्रेट यू कि मैं आपको कॉपी वर्क भी देना चाह रही हूँ इसी चैप्टर का जो आप आज कंप्लीट करेंगे. कल मुझे 4 o'clock पे ज्वाइन करेंगे, हम नेक्स्ट चैप्टर भी कंप्लीट कर देंगे. तो राइट नाउ आई विल गो फॉर दिस. दिस इज AF5 एंड द चैप्टर नेम इज एडवांस फीचर्स ऑफ वर्ड. यू कैन सी दिस वन. यू हैव दिस वर्कशीट, राइट? आपके पास ये वाली वर्कशीट है जिसमें आपके पास 2 क्वेश्चन आंसर्स करे हुए हैं और 2 नहीं करे हुए, और ये जंबल वर्ड्स और OMI और ये वाला आपको करना है, राइट? सो व्हाट विल यू डू इज यू हैव टू कंप्लीट दिस वर्क. आई विल गिव यू इन द ग्रुप एज वेल एज आई विल गिव यू इन द ये देखिए मेरे पास इसका दूसरा वाला भी मैं आपको शो करती हूँ. आई हैव दिस सॉल्व कॉपी ऑफ दिस चैप्टर. सो व्हाट आई विल डू इज आई विल गिव इट टू यू इन द ग्रुप. ये देखिए वर्कशीट. जी, वर्कशीट में 2 क्वेश्चन मैंने आपके ऑलरेडी सॉल्व करके दिए और 2 क्वेश्चन आंसर आपको लिखने हैं. तो ये आपको मैं अभी व्हाट्सएप पे भेजती हूँ. इसके अलावा जंबल वर्ड्स में जो पहला वाला है इसके आपके नीचे हिंट दिया हुआ है. दिस इज फूटर. द सेकंड वन इज मर्ज मेल. द थर्ड वन इज फूट. इट्स एंड नोट. ओके, एंड नोट. टीचर, डेटा सोर्स. डेटा सोर्स और ये वाला आपका हेडर आ जाएगा. ठीक है, तो ये आपने जंबल वर्ड्स करने हैं. यहाँ पे व्हाट एम आई है ये आपने पढ़ के सॉल्व करना है. जी, ये मैं आपको सब ग्रुप में भेज दी हूँ जिसमें मैं आपको व्हाट एम आई सॉल्व करके दूंगी और जंबल वर्ड्स दूंगी. लेकिन ये जो वर्ड सर्च है ये वर्ड सर्च आपका होमवर्क है. ठीक है, वर्ड सर्च आपको खुद से करना है और ये 2 क्वेश्चन के आंसर्स भी आपको मैं अभी ग्रुप पे भेज देती हूँ. ठीक है, तो आपके बुक वर्क और कॉपी वर्क आपका भी आपके ग्रुप में भी आ जाएगा और पोर्टल में भी आ जाएगा. वहां से देखकर टाइटल पेज के साथ
लिसन टू मी, टाइटल पेज के साथ, इंडेक्सेस के साथ आप ये चैप्टर कंप्लीट करेंगे और कल मुझे ज्वाइन करेंगे ताकि हम लोग नेक्स्ट चैप्टर कंप्लीट कर लें. सो टुमारो एट 4 PM आई विल वेट फॉर यू ऑल. सो ज्वाइन मी एट 4 PM ऑन टुमारो. गॉट इट बेटा? ओके, सो दैट आई विल फिनिश योर सिलेबस ऑन टुमारो एंड देन वी विल गो फॉर द टेस्ट एंड द प्रोजेक्ट वर्क. ओके डियर, आई होप यू अंडरस्टैंड द चैप्टर टुडे. So don't worry about the work. You can see the work in the portal and in the group as well. Take care. Allah Hafiz. Allah Hafiz, miss. Allah Hafiz, miss. Allah Hafiz. Allah Hafiz. Allah Hafiz. Allah Hafiz.